Hi everyone, today we'll discuss about breast reduction surgeries. I'm Dr. Shivani Atri Singh, Consultant Plastic Surgeon at La Belbu Aesthetic Center. So first we'll discuss why opt for breast reduction surgeries. Breast reduction surgery is required where the patient has a large breast, जिसके कारण की बहुत से फिजिकल प्रॉब्लम होते हैं एंड साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम होते हैं. फिजिकल प्रॉब्लम्स लाइक बिकॉज ऑफ दैट लार्ज ब्रेस्ट पेशेंट को बैक पेन रहता है, नेक पेन रहता है एंड शोल्डर पेन रहता है. दूसरा, कई बार अंडर द स्किन फोल्ड देयर इज स्किन रैशेज एंड इरिटेशंस दैट ऑल्सो नीड टू बी डील विद दिस सर्जरी. थर्ड प्रॉब्लम होती है स्ट्रैप कट इन टू द शोल्डर्स और पुअर फिटिंग क्लोथ्स. These all physical problems will lead to the psychological stress to the patient. So sometimes these people avoid participating in social gathering because of these issues. Now we'll discuss causes of breast enlargement. तो ऐसा क्यों होता है कुछ लोगों में breast enlargement ज़्यादा होती है, किसी में नहीं होती है? ये इसके they depend upon many factors like genetic factors, hormonal factors and sudden weight changes. जेनेटिक फैक्टर्स, अगर आपकी फैमिली में ऐसी हिस्ट्री है, मदर को या ग्रैंड मदर को ब्रेस्ट एनलार्जमेंट है, तो देर आर चांसेस कि आपको भी ऐसे होगा. दूसरा है कि हार्मोनल चेंजेस, कई बार प्यूबर्टल एज में और लेटर ऑन देर इज़ सम हार्मोनल डिस्टर्बेंस इन द बॉडी दैट मे लीड टू ब्रेस्ट एनलार्जमेंट. थर्ड फैक्टर होता है सडन इंक्रीज इन द वेट or sudden decrease in the weight that may also lead to the breast enlargement of the body. So now we'll discuss what do we cater in this breast reduction surgery. In this surgery, we'll remove the extra breast tissue and skin. Secondly, we reshape and uplift the breast so that it become more youthful. And thirdly, we can make uneven breast looks more symmetrical. So now we'll discuss about the surgical techniques for this breast reduction surgeries. So breast reduction can be done through the anchor incision technique, जो कि एक inverted T shape का scar देता है, जो partly आपके breast fold में hidden हो जाता है. Second technique, we can also operate the on enlarged breast through snowman incision technique, which will give a vertical scar और ये भी partly hidden होता है. इसके अलावा वी कैन ऑल्सो ऑप्ट फॉर फ्री निपल ग्राफ्ट टेक्निक और इन सम केसेस वी डू लाइपोसक्शन इन कॉम्बिनेशन विद अदर ब्रेस्ट रिडक्शन टेक्निक्स. ये जो सर्जरीज होती हैं इट टेक्स अराउंड 2 to 3 hours और ये जनरल एनेस्थीजिया के अंडर होती हैं. सो पेशेंट नीड्स टू बी मेडिकली फिट बिफोर गोइंग फॉर दिस सर्जरी. और ये सर्जरी डे केयर सेंटर के अंडर हो सकती है, जिसमें कि सेम डे सर्जरी करके इन द मॉर्निंग एंड इन द इवनिंग वी कैन डिस्चार्ज द पेशेंट और सम टाइम ऑन द अदर द वेरी नेक्स्ट डे वी कैन डिस्चार्ज द पेशेंट. सो नाउ विल डिस्कस प्री ऑपरेटिव एंड पोस्ट ऑपरेटिव केयर इन ब्रेस्ट रिडक्शन सर्जरी. प्री ऑपरेटिवली वी हैव टू इवेलुएट द पेशेंट फॉर हर हेल्थ. लाइक द पेशेंट शुड बी हेल्थी बिकॉज द सर्जरी इज डन अंडर जनरल एनेस्थीजिया. प्री ऑपरेटिव उसका हेल्थ इवेल्युएशन होता है टू रूल आउट एनी अदर सिग्निफिकेंट डिजीज़. सेकेंडली, प्री ऑपरेटिव एक प्रॉपर मार्किंग एंड प्लानिंग शुड बी डन सो दैट द रिजल्ट शुड बी मोर सिमेट्रिकल ऑन बोथ द साइड्स. नाउ पोस्ट ऑपरेटिवली हम पेशेंट्स को कुछ केयर्स बताते हैं. लाइक वी टेल द पेशेंट टू वेयर अ कंप्रेशन गारमेंट और स्पोर्ट्स ब्रा फॉर 1 month. We tell the patient not to lie down on her stomach for at least for 1 month and not to lift the weight for at least 1 month. Post-operative mein mild complications ya post-operative consequences ho sakte hain, like mild swelling and pain, which will be settled down within 10 to 15 days. In some cases, it has seen ki kuch patients mein some sensory disturbance hoti hai around the surgical scar site, which will be settled down in 3 to 4 months. It is advisable ki breast reduction surgery should not be done before pregnancy because there may be chances of reduced breastfeeding if done before pregnancy. So lastly, we'll discuss what to expect for long term.
लॉन्ग टर्म में इस सर्जरी से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होता है इफ़ इट इज़ डन इन अ प्रॉपर वे अंडर प्रॉपर प्लेस. एंड इनफैक्ट इट हैज़ बीन सीन दैट ऐसे लोगों की सोशल पार्टिसिपेशन आफ्टर दिस सर्जरी सोशल पार्टिसिपेशन बढ़ जाती हैं एंड द सेटिस्फेक्शन रेट इज़ हायर इन पेशेंट्स हैविंग नेक पेन शोल्डर पेन और बैक पेन बिकॉज ऑफ दिस प्रॉब्लम. सो लॉन्ग टर्म में इट विल गिव अ वेरी सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट.